बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाहौर के सबसे बड़े लोहमन ब्राउन सेटअप पर खुशामदीद। आज माशाल्लाह हमारे लोहमन ब्राउन चिक्स 35 दिन के हो गए हैं और इनकी फॉल पॉक्स की वैक्सीनेशन भी आज अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुकी है। और जिन दोस्तों ने 35वें दिन के चिक्स की एडवांस बुकिंग करवाई थी उनको इंशाल्लाह ताला आज डिलीवर हो जाएंगे। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और घंटी के बटन को भी लाजमी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और व्यूअर्स, आप 35वें दिन भी हाइजेनिक कंडीशंस भी आप फार्म की अल्हम्दुलिल्लाह देख सकते हैं। स्पेशली हमने हाइजेनिक कंडीशंस पे भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि लिटर की एक तो डेप्थ भी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा हमने रखी हुई है और दूसरे बिल्कुल साफ सुथरा। ये राइस हस्क है, चावल का छिलका जिसको कहते हैं बराता। ये हमने चिक्स की बेडिंग के लिए यूज़ किया और ये मॉइस्चर को बड़े अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेता है, वीट को फ़ौरन खुश कर देता है। चिक्स के पाँव में कोई भी किसी किस्म का जो इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल या फंगस, वो ग्रो ना कर सके और अमोनिया की जो प्रोडक्शन है वो कम से कम कर सकें। और फार्म पे मौजूद आप बर्तनों की भी कंडीशन देख सकते हैं कि अगर 35वां दिन है, बिल्कुल साफ़ सुथरे हैं बर्तन है, पानी के बर्तन भी साफ़ हैं, बाकायदगी से हम रेगुलर चेंज करते रहते हैं। फीड भी हम बाकायदगी से डालते हैं, उसको साफ़ भी करते रहते हैं बर्तनों को। और हमने बायोसिक्योरिटी का भी हमने ट्रिपल चेक यहाँ पे रखा है। एक तो शेड की बायोसिक्योरिटी है, शेड के अंदर भी हमने जो फिश नेट भी लगाया हुआ है, आप जैसे वीडियो में देख सकते हैं। इसके अलावा भी हमने फार्म की गेट सिक्योरिटी भी है। तो मीन्स अल्टीमेटली हमने 3 चेक्स बायोसिक्योरिटी के भी रखे हैं। और चिक्स आप माशाल्लाह देख सकते हैं कि 35 दिन के हो गए, बिल्कुल फुली एक्टिव हैं। और आज अल्हम्दुलिल्लाह ये फॉल पॉक्स की वैक्सीनेशन भी हो चुकी है। हमारे फार्म की लोकेशन लाहौर बैरिया टाउन है। तो अगर आप में से अभी भी कोई चिक्स लेना चाह रहे हैं 35 से 40 दिन के दरमियान, तो हमारे दिए गए नंबर पे वो रब्ता कर सकते हैं। इन चिक्स की जो हैचिंग डेट है वो 1 मार्च है और अब आज अल्हम्दुलिल्लाह 35 दिन के हो गए हैं। फॉल पॉक्स की आज वैक्सीनेशन भी कंप्लीट हो चुकी है और अब इनके फेदर्स बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं, तो अब इसलिए घर में आप आसानी से भी इनको रख सकते हैं। और आजकल गर्मी का तनासब भी थोड़ा सा बढ़ रहा है, तो हमने यहाँ पे एयर कूलर का भी अरेंज किया है चिक्स की ह्यूमिडिटी को लेवल को बरकरार रखने के लिए और टेम्परेचर को ड्रॉप करने के लिए। वीडियो पसंद आने की जरूरत में लाइक का बटन लाजमी प्रेस कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।